यदि आपको खांसी के दौरान मलगम आती है, आपके गले से चिपचिपा पदार्थ जो बाहर निकलता है जिसे म्यूकस बोला जाता है, या फिर आपको सांस लेने में दिक्कत आती है, आपके जो फेफड़ों का साइज है वो धीरे धीरे कम हो रहा है, या फिर आपको सांस जो है वो अच्छे से नहीं आ पाती है, तो उस कंडीशन में आप टस्क्यू सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। बात करें इसकी डोज की, तो नॉर्मली ये बच्चों में 3 से 5 ml ली जाती है, और अडल्ट डोज की बात करें तो 5 से 10 ml के बीच में दी जाती है। और इसे हमेशा गर्म पानी के साथ ही लेना चाहिए, जिससे कि आपको पूरा फायदा पहुंच सके। अगर हम नुकसान की बात करें तो इससे कई बार हमें सिर दर्द, वोमिटिंग, नोजिया या फिर जलन महसूस हो सकती है, और हमें इससे नींद आना नॉर्मली देखा जाता है।